पूरा फोगी का बीच में यहाँ में सब बैठ रहे हैं। तो बाइसा कीजिए थोड़ा ऊपर आ गया हम लोग अभी। तो यहाँ पे रेस्ट कर रहे, थोड़ा गाड़ी गर्म हो गए हैं ठंडा करने के लिए। फोगी है बैक साइड पे पूरा। तो गाइस अभी हम लोग वाटरफॉल देखने जा रहे हैं तवांग का। तो आप लोगों को भी दिखाएगा कैसे वाटरफॉल। कुछ ऐसे जगह है तो पता नहीं आप लोगों को वॉइस सुनाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है। ऐसा जगह है, यहाँ पे वाटरफॉल जा रहे गाइस। तो गाइस ये है, यहाँ से जाते गोम्पा का रास्ता। और देखो यहाँ पे जो टाइल्स टाइप का बिछा है ये पत्थर, ये शायद पूरा जो गोम्पा बनाया है वो लोग ही नहीं बुखा होगा। तो बहुत सारा है पत्थर प्लेन यहाँ पे पूरा फोटो वोटो हो रहा है। तो यहाँ से जाते सीधा गोम्पा का। और अब हम लोग जा रहे हैं वापस से। यही था एंट्री गेट। तब हम लोग एग्जिट ले रहे हैं यहाँ से और गाड़ी को यहाँ पे पार्क किया था। अभी हम लोग गाड़ी को वहाँ आगे सीधा। और देखो यहाँ का व्यू बहुत ही ज़्यादा सुंदर आ रहा है। तावांग इस साइड है, अभी यहाँ साइड पीछे छोड़ दिया। व्यू बहुत ज़्यादा सुंदर आ रहा है यहाँ से। और ये वाला फूल बहुत ज़्यादा सुंदर लगा हमको। रास्ता यहाँ से आया हम लोग, ठंडा है और मैं हाफ पैंट में आया। सो गाइस अभी हम लोग आए हैं तवांग का सबसे बड़ा गुम्पा। तवांग का नहीं, पूरा अरुणाचल का सबसे बड़ा गुम्पा होगा। तो ये एंट्री गेट कुछ ऐसे है यहाँ का। तो शायद इसको घुमा के जाना होगा हमें। और इसको हम लोग घुरा देते हैं वहाँ का। तो अभी जाके देखिएगा अंदर कैसे होगा। बहुत ज़्यादा सुंदर है तवांग। सब अंदर दिखेगा आप लोग को, वो बने रहे अंदर में कैसे होगा वो दिखेगा। इतना लंबा है हाँ, उल्टा कुड़ा रहे। यहाँ साइड से जाना था, यहाँ तरफ आने में वहाँ से ये तरफ यहाँ से जाने तक यहाँ से घुरा। तो इसको यहाँ से घुरा लेंगे हम लोग। और यहाँ से नीचे पूरा हरा भरा है। उधर वाला प्लेस बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है हमको, थोड़ा खाली खाली है। वहाँ में है मंकी है, वहाँ में विजिबल नहीं हो रहा है, बाद में दिखा देगा आपको कैसे। कुछ बना के रखा है ड्राइंग, शायद कुछ होगा। बहुत सुंदर से बनाया है। यहाँ में मंकी बैठ रहे हैं, यहाँ में भी दो दिख रहे हैं।
बड़ा है। यहाँ में कुछ चल रहा कंस्ट्रक्शन और बन रहे लगता है शायद गुम्फा। और यहाँ देखो इतना बड़ा, यहाँ से कुछ हम अंदर आया है। रोड बहुत अच्छा है, कैसे पसंद लगा यहाँ no direct. Oh. तो अभी हम लोग अंदर में है, पीछे में आ रहा है और जितना है बैकग्राउंड देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा सुंदर है। अंधेरा अंधेरा। मज़ा है। सो गाइस, ये है सबसे बड़ा नहीं और भी बड़ा है। तो ये है सबसे बड़ा गुम्फा और यहाँ में भी है। यहाँ पे फोटोशूट चल रहा है सभी का। मेरा कैमरा में ही नहीं घुस रही है, गुम्फा इतना बड़ा है। और देखो यहाँ से व्यू पूरा तावांग का व्यू ऐसे है यहाँ का। तो बहुत ज़्यादा सुंदर है। वहाँ पे ग्राउंड भी है इतना बड़ा, फ्लावर्स बहुत ज़्यादा लगा है। तो हम उस दिन भी व्लॉग बनाया था ईटानगर का, मतलब व्लॉग नहीं, मिनी व्लॉग, तो उसको अपलोड कर देगा जल्दी ही। चल रहे हैं यहाँ पे रील्स। और ये गुम्फा बहुत लंबा, तो बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ में आके। ये है मेन जो एंट्रेंस ना, गुम्फा का एंट्रेंस कुछ ऐसा है। ये है गुम्फा का एंट्रेंस, यहाँ से घुसते हैं गुम्फा अंदर, जो आगे दिखाया था आप लोगों को बड़ा वाला। इतना बड़ा है। टूरिस्ट लोग भी आया है बहुत सारा। इतना लंबा, बहुत लंबा है। वेदर कुछ खुल रहा है अभी, फॉगी से थोड़ा अभी ब्लू ब्लू दिखाई दे रहे हैं अभी। हमें बैठा हुआ है, मूड खराब है उसका अभी। तो यहाँ में सोलो बैठ रहे हैं और वहाँ पे पूरा फैमिली है, तो रिस्क नहीं ले सकते। फिर वो लोग हम लोग नहीं, मतलब हार्म नहीं करना है ये सबको, एनिमल लोग को। हम तो इन लोग को मजाक करने से भी डर लगता है, बाद में काट लेगा तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा। सानी तो तुम्बा, हाँ छोटा है, बच्चा भी है। और इतना बड़ा है ना, एक तो उधर में भी कोई रहते। आगे हम लोग वो वाला में गया था, वो वाला गुम्फा। सो गाइस देखा हम लोग ने इसको हजमुला दिया, तो ये छील के खा रहे। इसको छीलने भी आता है, देखो। इसने छोटा मंकी लोग को खाने नहीं दिया, वो अकेला खा रहे है। और भी है यहाँ तरफ भी ना, अभी मैं खाएगा, देखो अभी ये ले ले। थैंक यू ऐसे बोलते थैंक यू ऐसे बोलते।
तो यहाँ पे हम लोग बिस्कुट ले लिया ये मंकी लोग को खिलाने के लिए। वहाँ नहीं उधर यहाँ तो वो आ जाएगा तो यहाँ वही तो ऐसे लग रहा है। छः को नहीं देते ना आउँथ्यो नि बा ल हेडशॉट का है ये तो बिस्किट दे दिया हम लोग ने। कोई अपना पकड़ रहे और कोई को छील के दे दिया फिर कचरा कर देगा ना ये लोग कागज का। आए बच्चा भी है इस पे तो बच्चा भी है इसके पास तो बच्चा भी है। अब वही हाँ तो बंदर यहाँ आगे से जा वहाँ पे बच्चा भी है इधर में भी है नहीं खाते वो तो नहीं खाते जैसे लगता आते भी नहीं हो। और यहाँ पे बेबी भी है इसका देखो बेबी भी है तो उसको दे दिया हम लोग ने। वहाँ में भी है बेबी भी तो बेबी भी है प्यारा लग रहा है बिस्किट खिला दिया। तो गाइस घूम के नहीं हुआ फिर से यहाँ पे आ गया। ये देखो इतना बड़ा क्या बोलते हैं इसको छोटन या माने मालूम नहीं है बट ऐसे कुछ बोलते हैं इसको। तो मालूम होने वाला कमेंट कर दो प्लीज़ और ख़राब मत पाओ बिकॉज हमको नहीं मालूम था छोटन और वो उसमें मरने में क्या बोलते हैं इसको कंफ्यूज है बिकॉज बहुत सुना है ना। और ये है बहुत सुंदर जगह प्लान करके पूरा घास है आदमी भी बहुत आते हैं यहाँ में। चलो दिखाएगा आपको भी आगे का बात में।